इतना ओवरलोड गाड़ी जो है ना किसी को नहीं दिखता है। देखिए पूरा का पूरा गाड़ी ओवरलोड है और गाड़ी के ऊपर लिखवा दिया गया है जय मां वैष्णो देवी। अब वैष्णो देवी जो है भला करेंगी इतना ओवरलोड गाड़ी का। और ये गाड़ी जो है झारखंड एक्सप्रेस है, झारखंड एक्सप्रेस। गाड़ी का नंबर भी दिखा रहे हैं। देखिए गाड़ी में ओवरलोड है, 3 गुना से ज्यादा मटेरियल लादा गया है, देख सकते हैं ऊपर तक गिट्टी। और क्या इसका पास ही है।